दोस्तों, मैं माला चटर्जी किचन में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ स्पाइसी चिकन। स्पाइसी चिकन बनाने के लिए मैंने हाफ केजी खाली चिकन लिया है और इसको मैं अभी मैरिनेशन करना है। ये देख लीजिए आप, ये देख लीजिए, ये हाफ केजी मैंने चिकन लिया है। अब इसको मैंने मैरिनेशन करना है। मैरिनेशन करने के लिए सबसे पहले मैं नमक दूंगी, थोड़ा सा नमक दिया मैंने, फिर नमक दूंगी और दूसरी बार नमक दूंगी। हल्दी पाउडर दूंगी, हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून दूंगी हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर दूंगी, कश्मीरी रेड चिली पाउडर 2 टीस्पून, रेड चिली पाउडर, हॉट रेड चिली पाउडर है ये, वन टीस्पून करीब लगेगा ये। गोल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला हाफ टीस्पून दूंगी, हाफ टीस्पून। उसके बाद अब मैं इसमें दूंगी जिंजर गार्लिक पेस्ट। फर्स्ट मैं योगर्ट दूंगी, योगर्ट 2 टेबल स्पून, ये देखिए 2 टेबल स्पून योगर्ट दिया मैंने। अब मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टेबल स्पून दूंगी, ये देखिए हो गया। अब मैं कॉर्नफ्लोर दूंगी, कॉर्नफ्लोर दूंगी मैं पहले 3 टेबल स्पून दे रही हूँ। थ्री टेबल स्पून दिया मैंने। ये मैंने कॉर्नफ्लोर दिया। अब 3 टेबल स्पून में मैदा दे रही हूँ। ये 1, ये 2, ये 3 चम्मच मैदा दे दिया। अब मैं इसमें ये धनिया पत्ता को थोड़ा सा चॉप्ड करके दे रही हूँ। ये पुदीना पत्ता है, इसको भी मैं थोड़ा अब इसमें एक अंडा दे रही हूँ मैं। इसको मैं हाथों की सहायता से अच्छी तरह से मिला लूंगी सब।
ये देखिए, अब मैं उसको 1 घंटे के लिए मैरिनेशन करके छोड़ दूंगी। ओके, अभी इसको मैं मैरिनेशन करके एक घंटे के लिए इसको इस तरह से कवर करके रख दूंगी। उसके बाद मैं 1 घंटे बाद फिर आके इसको बनाऊंगी। इस तरह से मेरा अभी फ्राई होगा। उसके बाद मैं फिर आप इसको इस तरह से मैं अब मैं इसमें ये लहसुन को मैं दे दूँगी। ये अच्छी तरह से थोड़ा सा फ्राई हो जाए। इस तरह का लहसुन मैंने 2 दिया है। इस तरह का लहसुन मैंने 2 दिया है। इसको मैंने इस तरह से चॉप्ड करके दिया है। ये अब फ्राई होगा। अब मैं देखिए, ये हरी मिर्च मैंने काट के रखी है। ये हरी मिर्च देना है, हरी मिर्च देना है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, कश्मीरी रेड चिली पाउडर, ये पेपर पाउडर, इस तरह से मुझे अब मैं इसको ज़रा हल्का सा पानी देके इसको थोड़ा सा बॉईल कर लूँगी और थोड़ा सा पानी दे दूँ। ओके, तब के लिए मैं इसको कवर कर दूँगी। देखिए
इसमें नमक दूंगी थोड़ा। नमक दिया, अब मैं इसको दे दूंगी। थोड़ा सा मैं कवर कर दूंगी इसमें। थोड़ा सा कवर कर दिया। ये देखिए हो गया, ये हो गया है कम से कम। अब मैं इसमें एक टमाटो सॉस है, इसको देंगी लास्ट 2 चम्मच। टमाटो सॉस देने के बाद ये थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा पुदीना पत्ता। ये मेरा स्पाइसी चिकन कंप्लीट। अब मैं डिश आउट करूँगी। अब मैं डिश आउट कर रही हूँ। ये देखिए, ये मेरा स्पाइसी चिकन। अब इसमें ये देखिए स्पाइसी चिकन आप घर पे बना सकते हो। ये है संडे का स्पेशल मेरी स्पाइसी चिकन। स्पाइसी चिकन, ये मैंने पुदीना पत्ता दिया है। पुदीना पत्ता और धनिया पत्ता का फ्लेवर है इसमें। ये देखिए बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है। ओके, अगले रेसिपी भी मिलूंगी। धन्यवाद। और आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए, शेयर कीजिए और घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और करके मुझे अपना कमेंट्स दीजिए कि कैसा अच्छा लगा, कि किसमें कुछ चेंज करना है, कैसा लगा आप बना के बताइए।